सो गैस कैटरपिलर 775F का स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है, ये स्टार्ट नहीं हो रहा। तो इसका जो बैटरी का जो टर्मिनल है उसका प्रॉब्लम मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से बैटरी टर्मिनल का प्रॉब्लम होते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, ये जो ओरिजिनल है बैटरी का टर्मिनल, ये क्या हो गया, ये ख़राब हो गया। तो ये रिप्लेस करना है तो ये केबल विथ केबल करना पड़ेगा। अगर आपको खोलना है तो बहुत रस्टी होता, नहीं खोल पाएगा था। तो इसको हमने रिप्लेस करेंगे, ये दूसरा टर्मिनल लगाएंगे जो आदि मिलता है ना फ्रेंड। मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाऊंगा किस तरीके से वो रिप्लेस करेंगे। इसको देख सकते हैं, ये पहले सबसे पहले कटिंग कर दिए फ्रेंड। आप बोलेंगे अब क्या करेंगे, तो अब इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे। नए हैं तो सब्सक्राइब करें, आप लोग को दिखाने वाला है एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो। और कौन सा टर्मिनल है मैं आप लोग को भी दिखाऊंगा, ठीक है फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, ये अपना ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स के अंदर में है टर्मिनल है। तो ये है सुपर टर्मिनल, हैवी ड्यूटी का है और मेड इन इंडिया। अपना इंडिया महान है, प्राउड ऑफ इंडिया। इंडिया का है तो नंबर वन ही होगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड, ये टर्मिनल है, नेगेटिव है एक पॉजिटिव है। तो यहाँ पे जो फ्रंट में है ना फ्रेंड, ये देखिए पी है, तो इसका मतलब पावर लाइन है ना, गर्म मतलब पॉजिटिव का है। और यहाँ पे देखिए एन है, एन जो है ये नेगेटिव है। और ऐसे भी आप देख कर पता कर सकते हैं, नेगेटिव थोड़ा सा छोटा होता है मतलब उसका वाइड में, और थोड़ा ये मोटा होता है पॉजिटिव। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसको प्रॉपर काट लिए फ्रेंड, ज़्यादा बड़ा भी नहीं काटने का। और ये जो नो ये ऊपर का जो 30 नंबर का हेड का स्पैनर है, इसको लगा करके अच्छा से बढ़िया से टाइट कर दिए। तो पी में रेड में लगाए हैं और एन में नेगेटिव मतलब ब्लैक में लगाए हैं फ्रेंड। तो ये रेडी है, ये कर दिए फ्रेंड, देख सकते हैं। और इसको बैटरी में भी बढ़िया से प्रॉपर लगा दिए फ्रेंड। और ये फिर इसके बाद हम लोग चेक करेंगे किस तरीक़ा से स्टार्टिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो चलिए फ्रेंड, ऊपर में चलते हैं केबिन में। इसको बंद करने के बाद केबिन में जाएंगे और टर्न करेंगे इग्निशन, ठीक है। तो इग्निशन ऑन कर दिए हैं, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट हो गया फ्रेंड। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, नए हैं तो सब्सक्राइब